Myself, Professor Dr. Deepak Singh, Allied Science Specialist. थर्ड हार्ट साउंड। हार्ट साउंड क्या है? हार्ट एक पंपिंग ऑर्गन है। ब्लड का काम, ब्लड को रिसीव करना, ब्लड को रिलीज करना। तो ब्लड का हार्ट में आने और निकलते समय एक साउंड बनता है, इसी को हार्ट साउंड बोलते हैं। तो इस हार्ट में दो तरह से साउंड बनते हैं, एक भाल्व से बनता है और एक वाल्व से बनता है। जब ब्लड आता है यहाँ पे तो एक भाल्व से भी वहाँ पर प्रेशर लगता है, एक वाल्व से प्रेशर लगता है। तो इसमें आपको दो तरह के साउंड मिलते हैं, एक होता है आपको ऑडिबल साउंड, एक नॉन ऑडिबल साउंड। ऑडिबल साउंड दो तरह के होते हैं, फर्स्ट हार्ट साउंड, सेकेंड हार्ट साउंड। तो फर्स्ट हार्ट साउंड बोलते हैं जब ये भी भाल्व क्लोज होता है उस समय जो साउंड बनता है उसको फर्स्ट हार्ट साउंड बोलते हैं, जिसको लब कहते हैं। दूसरा होता है सेकेंड हार्ट साउंड, जब सेमिलुनर भाल्व बंद होता है इस समय जो बनता है उसको हम सेकेंड हार्ट साउंड बोलते हैं, जिसको डब कहते हैं। अब हम बात करने जा रहे हैं थर्ड हार्ट साउंड के बारे में। थर्ड हार्ट साउंड जो होता है ये डायस्टोलिक के बाद, यानी कि जो जब वेंट्रिकल जब डायस्टोल होता है इसी के समय, इसी के जस्ट बाद एक साउंड बनता है जो उसको थर्ड हार्ट साउंड बोलते हैं। ये थर्ड हार्ट साउंड बनता किससे है? ये थर्ड हार्ट साउंड बनता है वाल से बनता है, वेंट्रिकल के वाल से बनता है। ये कब बनता है? जब ब्लड, एट्रियम का ब्लड वेंट्रिकल के डायस्टोल के समय, बात को याद रखना होगा, वेंट्रिकल के डायस्टोल के समय एट्रियम का ब्लड जब वेंट्रिकल में फिलिंग होती है, रैपिड फिलिंग जब होता है उस समय ब्लड फोर्सफुल यहाँ पर फिलिंग के कारण वेंट्रिकल के वाल से एक प्रेशर बनता है जिसको हम बोलते हैं थर्ड हार्ट साउंड। रिपीट कर रहे हैं बात को हम। जिस समय वेंट्रिकल डायस्टोल होता है, वेंट्रिकल डायस्टोल के समय सेमिलुनर भाल्व बंद होता है। जब बंद हो जाता है उसके बाद क्या होता है कि एट्रियम का ब्लड वेंट्रिकल में रैपिडली आता है, इसको रैपिड फिलिंग बोलते हैं। तो रैपिडली आने के कारण ये जो ब्लड होता है इस वाल पे एक फोर्स डेवलप करता है, जिसके कारण एक साउंड बनता है जिसको हम थर्ड हार्ट साउंड बोलते हैं। जिसको इसका कैरेक्टर जो होता है वो लगभग टिक के जैसा होता है ना। तो अब कैसा होता है ना, तो बात बताते हम लोग। तो अब ये होगा कैसा? थर्ड हार्ट साउंड किससे बनता है? वेंट्रिकल के वाल से बनता है। कब? जब ब्लड, एट्रियम का ब्लड नीचे आता है ना वेंट्रिकल में, तो रैपिड फिलिंग के कारण यहाँ पर एक प्रेशर बनता है, इसको बोलते हैं थर्ड हार्ट साउंड। चेस्ट पर जब स्टेथोस्कोप रखेंगे हम, स्टेथोस्कोप रखेंगे तो लगभग ये चौथे रिब्स से लेकर के और छठे रिब्स के बीच में यहाँ पर इस लोकेशन में आपको ये साउंड मिलता है। इसको आपको कैसा मिलेगा? लब डब टिक, लब डब टिक, लब डब टिक। यानी टिक जो साउंड होता है ना वो आपको थर्ड हार्ट साउंड को सूचित करता है। तो ये आपको कहाँ मिलेंगे? आपको फोर्थ, फिफ्थ रिब इंटरकोस्टल के एरिया मिलता है। अब बात करते हैं कि साउंड बना क्यों। तो साउंड बनता है इस समय वेंट्रिकल के डायस्टोल के समय रैपिड फिलिंग के कारण ये साउंड बनता है। अब बात करते हैं इसका साउंड का कैरेक्टर क्या हुआ। तो कैरेक्टर टिक जैसा होता है। इसका जो फ्रीक्वेंसी कितना होता है? फ्रीक्वेंसी 1 से लेकर के 6 हर्ट्ज होता है फ्रीक्वेंसी। टाइम कितना लगता है इसमें? टाइम लगता है 0.07 से 0.110 सेकेंड समय लगता है इसमें। और इसका अप्लाइड क्या होता है? जब वेंट्रिकल का वाल में किसी तरह का डिजॉर्डर होता है तब इसमें साउंड बनता है। जैसे मायोकार्डियल इंफार्क्शन में, इस्केमिक हार्ट डिजीज में, एंजाइना पेक्टोरिस के केस में, या फिर वेंट्रिकल में मसल, वेंट्रिकल का जो मसल होता है वह रिजिड हो जाता है, इस्केमिक हार्ट डिजीज का कंडीशन होता है। इस कंडीशन में आपको यहाँ पे थर्ड हार्ट साउंड का अबनॉर्मलिटी मिलता है। हाँ, कभी कभी बच्चों के केस में या एथलीट्स में यह साउंड मिलता है। तो फिजियोलॉजिकल पूछा जाता है कि फिजियोलॉजिकल ये थर्ड हार्ट कब मिलता है? तो एथलीट्स में या चिल्ड्रन मिलता है। और अप्लाइड में कब मिलता है? जब इसमें वेंट्रिकल का मसल जब इसमें कमजोर हो जाता है, मायोकार्डियल इंफार्क्शन होते हैं, तब इससे आपको थर्ड हार्ट साउंड मिलता है। ये था आपका थर्ड हार्ट साउंड। बाकी बातें चलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।